ये रिजल्ट मैं भी आपको जो दिखा रहा हूँ ये है 49.92 और 97.80 एक्यूरेसी है। और ये जो रिजल्ट है ये DSSS पैटर्न पे है। मैं आपको इस डायरी के अकॉर्डिंग मैं आपको रिजल्ट बता रहा हूँ कि कितने दिन में कितना इम्प्रूवमेंट हो सकता है। इसी तरह नाम के लड़के की डायरी है ये। आप जब 18 तारीख को रिजल्ट देखोगे DSSS पैटर्न पे, देखिए जब DSSS पैटर्न पे मैं आपको 6 मिनट के टेस्ट में दिखा रहा हूँ कि 34, 32, 34, 37 ये नेट स्पीड है। ठीक है, ये है आपके 20 अप्रैल की, 20/4/2026 की है। फिर जब हम और आएंगे तो देखिए आप यहाँ पे क्या है, DSSS 36, 28, 29, 30 की स्पीड है। और आज 19 मई की जो स्पीड मैं आपको नोट करके बता रहा हूँ वो देखिए 50 भी टच हुई है, 45 है, 48, 47, ये 49, 44 ये स्पीड आज की है। और अभी एक टेस्ट में जो रिजल्ट आया वो 49.92 ग्रोस और 47.72 नेट का आया है। गलतियां जो है 11 है, बैकस्पेस 124 है। तो जिन बच्चों को ये लगता है, और 10 मिनट का टेस्ट है, कि बैकस्पेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, मुझे लगता है अगर इस रिजल्ट के ऊपर अगर किसी बच्चे के 200 बैकस्पेस भी आते तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि रिजल्ट ये मैटर करता है न कि बैकस्पेस मैटर करते हैं। धन्यवाद।